नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं जतन चंडिका न्यूज़। मैं आपका होस्ट मनोज राठौर। जतन चंडिका न्यूज़ के लिए रायपुर से विशेष सहयोगी रविशंकर शर्मा की खास रिपोर्ट। आइए देखते हैं राज्य महिला आयोग के इस कार्यक्रम की कुछ झलकियाँ। द्वारा लगातार पूरे प्रदेश में अपने स्तर पर कार्य किया जा रहा है, अवेयरनेस का भी काम किया जा रहा है। पर अभी हमने 3 विषयों को चुना है। एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग, मानव तस्करी जिसका शिकार अक्सर महिलाएं और बच्चे होते हैं, साइबर क्राइम इसका भी शिकार अक्सर महिलाएं, बच्चे, नौजवान साथी होते हैं, और कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न। ये 3 विषयों को हमने फोकस करके रखा है और इसके लिए हम यहाँ पर सभी संभाग स्तर पर सभी जिला से लोगों को बुला करके अधिकारियों को ट्रेनिंग कर रहे हैं, ताकि ये लोग आम जनता की ज़्यादा से ज़्यादा मदद कर सके। और आज अभी तक हमारे 3 वक्तागण बात कर चुके हैं, 1 वक्ता बचे हैं, फिर मेरा पार्ट आता है और हम इसके साथ पब्लिक से संवाद का कार्यक्रम भी है, तो उनके प्रश्नों का उत्तर भी यहाँ पर दिया जाएगा। और जैसा आपने देखा कि साइबर क्राइम के बारे में बहुत डिटेल बताया गया, मानव तस्करी के बारे में डिटेल में बताया गया, और अपराधों के बारे में पुलिस जो इन्वेस्टिगेशन करती है उस पर भी एक्सपर्ट ने बहुत अच्छी जानकारी दी है। तो इस कार्यशाला के माध्यम से हमारी कोशिश है कि हमारे सखी वन स्टॉप के कर्मचारी, अधिकारी, नवाब बिहान के, जिला महिला बाल विकास के DPO, हमारे पुलिस अधिकारी, सभी के मतलब उनकी शार्पनेस बढ़े, उनको थोड़ा नॉलेज और मिले, क्योंकि सब अपने काम में व्यस्त होते हैं, परंतु उसको अपने ज्ञान को थोड़ा सा परिष्कृत करने की और ज़रूरत होती है। तो ये कार्यशाला इसी उद्देश्य को लेकर है, और हमारी कोशिश है कि पूरे छत्तीसगढ़ में महिला अपराधों में हम कमी लाने की दिशा में प्रयास कर रहे हैं और उसी को पूरा करेंगे। फिर हमारी एक राज्य स्तरीय कार्यशाला रायपुर में होगी। अभी बस्तर में हमारी कार्यशाला हो चुकी है, सरगुजा में है, इसके बाद दुर्ग और बिलासपुर है। फिर अंतिम जो हमारा काम पूर्ण होगी कहना चाहिए, वो राज्य स्तरीय कार्यशाला होगी, जो यहाँ पर जिन लोगों ने पार्टिसिपेट अच्छे से किया है उनको हम फिर रायपुर में बुलाएंगे और वहाँ पर एक बड़ा प्रशिक्षण होगा माननीय मुख्यमंत्री जी की उपस्थिति में। जतन चंडिका की लगातार सही और सटीक खबरें देखने के लिए जतन चंडिका न्यूज़ को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट एवं शेयर करना ना भूलें और बेल आइकॉन बटन दबाना ना भूलें। लगातार जतन चंडिका आपके लिए।